कुछ खाने वाने का मन है, ऑर्डर करवा दे? नहीं, डाइट पे हैं? नहीं नहीं, सब खाती हूँ मैं। अच्छा, तो सब खाने के बाद भी आपका इतना तगड़ा फिगर स्किन कैसे है यार? हाउ यू आर मेंटेनिंग? कौन सा जिम जा रहे हो? खुश रहने का। खुश रहने का? खुश रहने का। जितने लोग जले मरे मरने दो। अच्छा, खुश रहो। कोई कुछ बोले ना बोलने का। आवाज नीचे 20 कदम पीछे। वाह, नाइस लाइन। आवाज नीचे। चलो, आज मैंने राखी दी से एक बहुत अच्छा लाइन सीखा है गाइस। आवाज नीचे 20 कदम पीछे। अब जब भी कोई आके ज्यादा धौत जमाने की कोशिश करे, बेटा आवाज नीचे 20 कदम